हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल मेडिसिन टॉक में। आज की वीडियो में हम जानेंगे ग्रीन टच सिरप के बारे में। तो यह एक बहुत ही अच्छा पॉपुलर ब्रांड है में। तो इसकी जो अलग अलग सिरप आती है जैसे कि ग्रीन टच जीएक्स, ग्रीन टच एलएस, ग्रीन टच बीएम और भी कुछ सिरप रहती है। तो इन सभी का क्या कार्य रहती है और कौन सी सिरप किस कंडीशन में कौन से पेशेंट को दी जाती है, इसके बारे में आपको जस्ट 2 मिनट में बताने वाला हूँ। इसलिए आप वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। तो चलिए वीडियो को जल्द से जल्द शुरू कर लेते हैं। तो देखिए, पहला सिरप है ग्रीन टक्स। इसमें आपको कॉम्पोजिशन के रूप में अमोनियम क्लोराइड, डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन, क्लोरफेनामिन मेलिएट और ग्वाइफेनेसिन मिल जाती है, जो कि आपको वेट कफ यानी गीली खांसी को ठीक करने के लिए, यानी जब आपको खांसी चलने के साथ साथ बलगम निकलती है तो चेस्ट में फंसे हुए बलगम को पतला करके बाहर निकालने के लिए ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव रहती है। और आपको जो गीली खांसी रहती है उसको ठीक करने के लिए ग्रीन टक्स सिरप दी जाती है। इसके बाद है ग्रीन टक्स डीएक्स। इसे डीएक्स का मतलब होता है डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन, और आपको हमने पहले ही बताया कि डी यानी डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन और डी यानी ड्राई कफ, यानी आपको ड्राई कफ को ठीक करने के लिए ग्रीन टक्स सिरप दी जाती है। इसमें आपको डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन के साथ साथ क्लोरफेनामिन मेलिएट मिल जाती है, जो कि ग्रीन टक्स डीएक्स सिरप आपके सूखी खांसी को ठीक करने के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद रहती है। इसके बाद है ग्रीन टक्स पी या पीडियाट्रिक। इसमें आपको क्लोरफेनामिन मेलिएट के साथ साथ फिनाइलेफ्रिन और साथ ही साथ पैरासीटामोल मिल जाती है। तो यदि बच्चों में सर्दी जुकाम के साथ साथ बुखार रहती है तो उस कंडीशन में सर्दी जुकाम और बुखार को ठीक करने के लिए बच्चों को ग्रीन टक्स पी या पीडियाट्रिक सिरप दी जाती है। इसके बाद है ग्रीन टक्स एल। इसमें आपको लेवोक्लोपेरास्टिन मिल जाती है, जो कि एक कफ सप्रेसेंट है, जो कि आपको सूखी खांसी को ठीक करने के लिए सेंट्रल नर्वस सिस्टम पर कार्य करती है और आपको सूखी खांसी को ठीक करती है। इसके बाद है ग्रीन टक्स एलएस। एलएस का मतलब होता है लेवोसोल्बिटामोल, जो कि एक ब्रोंकोडायलेटर का कार्य करती है। इसमें आपको लेवोसोल्बिटामोल के साथ साथ एम्ब्रोक्सोल और आपको ग्वाइफेनेसिन मिल जाती है, जो कि आपको गीली खांसी जो रहती है उसको ठीक करती है। साथ ही साथ आपकी जो एयरवेज होती है उसको क्लियर करती है और उसको चौड़ी बनाती है, जिससे कि आपको सांस लेने में कोई परेशानी नहीं होती है। इसके बाद है ग्रीन टच बीएम। यह भी आपको ब्रोंकोडायलेटर का कार्य करती है, जो कि आपको गीली खांसी को ठीक करती है। साथ ही साथ आपके चेस्ट में कंजेशन रहता है या फिर एयरवेज को क्लियर करती है। इसके अलावा यदि कोई शुगर पेशेंट रहता है तो उन्हें आप ग्रीन टच बीएम शुगर फ्री सिरप को दे सकते हैं। तो यह हमने आपको ग्रीन टच सारे सिरप के बारे में बता दिए हैं, इसके यूज़ के बारे में बता दिए हैं। वीडियो कैसी लगी वीडियो को लाइक करके जरूर बताइए, और इसी तरह के मेडिसिन से जुड़ी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल मेडिसिन टॉक को जरूर सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।